नमस्कार दोस्तों, मैं राम प्रकाश मोबाइल टेक्निकलिटीज की तरफ से लाया हूँ आपके लिए ये जियो का फ़ोन। इसका मॉडल है F220B। ये इसका मॉडल है दोस्तों। इसमें ये समस्या आ रही है कि ये सेट ऑन नहीं हो रहा है। ठीक है दोस्तों हमें ये याद रखना है कि जियो F220 में कुछ ऐसे कमियां आती हैं डेड सेट में, जो कि ये बीच वाली प्रिंट ये कहीं ना कहीं से सॉर्टिंग की वजह से गड़बड़ करती है। और इस बीच वाली प्रिंट को अगर हम इसकी सप्लाई को कैंसिल कर दें या इसे हटा दें तो ये सेट ऑन होगा। देखिए मैं ऑन करके दिखाता हूँ आपके लिए। देखिए दोस्तों, ये शॉट ऑन हो रहा है हमारा सेट ये। ठीक है, लेकिन ये दोस्तों इसकी बीच वाली प्रिंट की सप्लाई गड़बड़ होने की वजह से हम बैटरी डालते हैं और खोलते हैं तो ये नहीं खुलेगा। देखिए दोस्तों, नहीं खुल रहा है ये मोबाइल। दोस्तों ये कमी हमें देखने के लिए मैंने एक बोर्ड से इसकी सप्लाई ट्रेस की थी और उसमें काफ़ी समय भी लगा मुझे और काफ़ी टाइम भी लगा। हमें बहुत दिक्कत हुई इसकी सप्लाई ट्रेस करने में, लेकिन ये सेट हो गया हमारा। दोस्तों देखिए, अब हम आपको ये बताएंगे ये सेट हमारा कैसे हुआ है और मैंने कैसे करा है। तो मैंने इसे खोल रखा है, ठीक है दोस्तों, और हम इसे खोलेंगे। सबसे पहले हम इसकी रीडिंग चेक करेंगे। रीडिंग को बीप पे लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये रहा हमारा, और रेड को ग्राउंड पे रख के और इसे चेक करेंगे। 1213 ये रीडिंग आती है, लेकिन रीडिंग भी सही आ रही है दोस्तों और साइड में भी दिक्कत है। तो हम इसे मैंने चेक किया है, मैंने ये बहुत टाइम लगाया मुझे ये कमी निकालने में। ठीक है दोस्तों, अब हम आपके लिए बताएंगे कि ये कहाँ से कहाँ तक का जंपर देना है हमारे लिए। ये कहाँ से कहाँ तक का जंपर देना है, तो जंपर देना है हमारे लिए, ये देखिए दोस्तों। यहाँ से इस बीच वाले से, और ये कंपोनेंट है इधर, ये देखिए यहाँ बीच वाले प्रिंट से इस कैपेसिटर तक देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक का जंपर देना है, इस कैपेसिटर तक का। बस हमारा सेट ये हो जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, तो हम जंपर देके दिखाते हैं आपके लिए। ये रहा हमारा जंपर और हम इसे देंगे।
हो गया दोस्तों हमारे लिए। तो हम जम्फर को दिखाते हैं आपके लिए। छूट गया है दोस्तों, ये दोबारा से लगाते हैं। ठीक है, देखिए ये जो हमारा है यहाँ से ये लगा यहाँ। ठीक है दोस्तों, ये लगा, ये लगा, ये जम्फर देना। अब इसे हम चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, अब ये मोबाइल हमारा बिल्कुल कंप्लीट है। अब ये सॉरी दोस्तों, अब ये हमारा मोबाइल बिल्कुल कंप्लीट हो गया है दोस्तों। आपके लिए अगर हमारी वीडियो ये पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए। और आपके लिए कोई भी दिक्कत हो किसी प्रकार की मोबाइल से जुड़ी हुई तो हमें कमेंट करके आप पूछ सकते हैं दोस्तों, हम आपके लिए बताएंगे।